नमस्ते फ्रेंड्स, एक नए ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं शालिनी शर्मा, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से, हिमाचल प्रदेश से आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करती हूँ। और देखिए, इन दिनों हमने क्या क्या किया है इस वीक। जो ये वीक था ना, बहुत ही व्यस्त वीक जिसको बोल सकते हैं वो था, पर बहुत ही अच्छा था क्योंकि हमने घर का काम शुरू किया है। यहाँ पे पूजा हो रही है ना, यहाँ पे हमारा घर होता था जो कि हमने रेंट पे दिया हुआ था। मतलब मेरी शादी के से पहले जो ना, मतलब मम्मी वगैरह यहाँ पे ही रहते थे। दीदियों की शादी यहीं पे इसी घर में दोनों दीदियों की शादी हुई है। पर जब मेरी शादी थी तो हम दूसरे वाले घर में जहाँ पे अभी रह रहे हैं वहाँ शिफ्ट हो गए थे। तो फिर से हम पुराने अपने घर में, पुरानी जगह में वापस आने लगे हैं। तो बस पूजा हमने करवाई थी, फाउंडेशन ये हमने रखी थी, और मेरी छुट्टी थी इस वीक। थोड़ी सी हेल्थ ऐसे ठीक नहीं रह रही थी, बैक एक बहुत ज़्यादा हो रहा था। फिर मैंने सोचा कि छुट्टी ही की जाए क्योंकि घर पे इतना काम है और फिर नहीं दौड़ा जाता है, तो इसलिए मैंने छुट्टी की थी। और ये देखिए हमने क्या किया था ना कि ऊपर छत पे टंकियाँ थी और वो बिल्कुल गोल गोल से ईंटों के पहले वो बनते थे, ईंटों से ही बनाते थे टंकियाँ रखने के लिए। तो वहाँ पे देखिए ये बरगद का पेड़ और पीपल के बहुत सारे उगाए थे। मैं उनको तोड़ती रहती थी पर नहीं, वो अंदर ही अंदर मतलब ये ग्रो हो गए थे। बाहर तो बिल्कुल कम से दिखते थे, पर अंदर अंदर ये देखिए कितने मोटे मोटे इनके स्टेम हो गए थे। तो हमने वो सारा तोड़ा दिया और वहाँ पे लोहे के स्टैंड जो थे टंकियों के लिए बना दिए। तो ये देखिए मुझे फ्री में ही बोनसाई जो थे वो मिल गए थे। तो मैं तो छोड़ने वाली नहीं थी इनको, क्योंकि मतलब इतने अच्छे मोटे स्टेम वाले बोनसाई जो हैं वो बहुत टाइम लेते हैं ग्रो होने में। और ये देखिए एक ये ड्रंथा का जो प्लांट था वो आपने देखा भी होगा। एक बिल्कुल DIY मैंने किया था, प्लास्टिक का फेविकॉल का एक कंटेनर था, उसमें ये लगा था। तो देखिए फिर इसको भी मैंने शिफ्ट किया इस छोटू से पॉट में। और मुझे बताइएगा कैसा ये आपको लग रहा है। इसको कुछ और रेनोवेट करेंगे और मैं बताऊंगी आपको। मतलब मेरा गार्डन का काम जो है ना वो बस चला ही रहता है, चला ही रहता है। देखिए कितना अच्छा ये भी पीपल का है। और देखिए इसके हम कैसे बोनसाई बनाएंगे ये भी मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताती हूँ। तो इसकी जो रूट्स है ना, सबसे पहले ये हमें ट्रिम करनी होंगी क्योंकि इतनी लंबी रूट्स हैं इसकी। तो ये फिर हम इसको संभाल नहीं पाएंगे। और हमारा अच्छे से जब भी हमने बोनसाई बनाना होता है तो थोड़े थोड़े टाइम के बाद जो रूट्स हैं उनकी हमें ट्रिमिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपका स्टेम जो है वो तभी हेल्दी बनेगा। और देखिए कितना मोटा सा ये स्टेम है। तो एक मुझे पीपल का मैंने लिया था और एक था इसको बरगद है ना, बनियन ट्री जो भी बोलते हैं। मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, पर ये है कि बॉन्साई के लिए बहुत अच्छे थे ये। तो ये फिर मैंने दोनों यूज़ कर लिए थे। पहले तो आपने सारी लीव्स जो हैं वो एक्स्ट्रा लीव्स सब हटा लेनी है और ट्रिम कर लेना है जो रूट्स हैं, और फिर आप लगा दीजिए। और मेरे हिसाब से अब देखो मैंने लगाया है, मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा ये चलेगा, क्योंकि आज इसको लगाए हुए कम से कम 5-6 दिन हो गए हैं। तो अच्छा, मतलब मुझे देखने में हेल्दी चुस्त दुरुस्त ये प्लांट लग रहा है। चलो नेक्स्ट आपको अपडेट देंगे कि कैसी इसकी ग्रोथ हो रही है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट भी करिएगा। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। और देखिए जब मैं कर रही थी तो नहीं, अब कुछ लोग बोलते हैं कि घर पे इसको नहीं लगाते हैं। मुझे नहीं समझ आता कि ये सुपरस्टिशियस बातें लोग क्यों करते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोग सुने हैं ना, जैसे अब मेरे पास कैक्टस भी हैं तो लोग बोलते हैं कि कांटेदार नहीं लगाते। यार प्लांट्स क्या कर रहे हैं? अगर हमने सिर्फ मतलब कांटों वाले ही लगाए हैं ना फिर तो चलो ठीक है, पर अगर हमारे पास कांटों वाले भी हैं, फूलों वाले भी हैं, तो वो मेरे हिसाब से ऐसा है नहीं कुछ भी। और मैं इन चीज़ों को मानती नहीं हूँ। मतलब सुपरस्टिशियस चीज़ें मुझे, मतलब प्लांट क्या करेगा। और ये जो हैं पीपल और बरगद हमारे
हिंदू धर्म में हम इनको बहुत ही मान्यता है इन प्लांट्स की। मतलब ब्रह्मा विष्णु महेश जी जो हमारे त्रिदेव हैं उनका वास है इनमें। तो मैं सबको ये बता दूं कि ऐसा कुछ नहीं है। जो लोग डरते हैं ना कि पीपल और बरगद नहीं लगाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब हम लगा सकते हैं। अब पता नहीं क्यों ऐसी लोग सुपरस्टिशियस बातें करते हैं, मुझे नहीं पता। पर देखिए, फिर छुट्टी का दिन था, लास्ट छुट्टी थी मेरी। तो फिर मुझे लगा कि यार मैंने छुट्टियाँ ऐसे ही मतलब मेरी चली गई। तो मैंने लहसुन खूब सारा छीला। मतलब मैं और मम्मी, मैंने सुबह ही भिगो दिया था, दोनों ने धूप में बैठ के ये छीला। मैं और मम्मी दोनों लगे थे। और फिर मैंने बाहर ही धूप में डंडा कुंडा लिया। आपने देखा है ये? तो मुझे बताइएगा आपके घर में भी क्या है ये डंडा। और ये पत्थर का बना होता है कुंडा, इसको हम बोलते हैं डंडा और कुंडा। तो इसमें मैंने धूप में बैठ के फिर मिक्सी में मैंने इसको कुछ नहीं किया। मैंने बोला इसमें ही आज करूँगी। और देखिए कितनी यम्मी सी मैंने ये लहसुन की चटनी जो थी बना ली थी। मतलब छुट्टी वाला दिन, जैसे छुट्टियाँ होना, तो मुझे यही लगता है कि कुछ ना कुछ फ्रूटफुल किया जाए रूटीन से बाहर निकल के। तो देखिए, और ये कूलर का स्टैंड है। तो मतलब मुझे लगता है कितना पुराना होगा, कोई 18 साल पुराना, इतना पुराना है ये। और देखिए रस्टिंग हो गई थी क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया हमें इसे यूज़ हमने नहीं किया है। मुझे लगता लास्ट 7-8 ईयर्स से हमने इसको यूज़ नहीं किया है और ऐसे ही पड़ा हुआ था। तो कूलर तो हमने कबाड़ी वाले को दे दिया, पर ये स्टैंड हस्बैंड बोलते कि तो कुछ ना कुछ कर लेगी इसका, और इसको नहीं देते हैं, स्टैंड को रख लेते हैं। क्योंकि उनको पता है कि ये कुछ ना कुछ अपने प्लांट्स के लिए कुछ ना कुछ बना लेगी। तो मुझे कल ही बोल रहे थे रात को कि ऐसे करेंगे, कोई बात नहीं, तूने पेंट कर दिया है तो कुछ इसका मतलब घर का काम चलाया है तो कुछ ना कुछ इसको करेंगे, कटवा देंगे, कुछ करेंगे। और मैंने तो कुछ और ही इसका बना दिया। और देखिए सारे जो ये पॉट्स थे ना, इनमें मिट्टी भरी हुई थी। मैंने प्लांट्स ही लगाए थे पर मैंने निकाल दिए ये और अच्छे से क्लीन कर लिए। और सोचा कि इनको इस तरह से यूज़ करूँगी कि जब भी कोई प्लांट अंदर बाहर कहीं लगाना हो तो इन पॉट्स में ही रखूँ। और ये देखिए मेरा कितना सुंदर सा प्रोजेक्ट। मैंने ये टूटे हुए जो मिट्टी के पॉट्स हैं ना, मतलब मुझे पॉट्स फेंकना बिल्कुल पसंद नहीं है। और मैंने क्या किया था कि ये पॉट्स रखे थे और ये बना दिया मैंने सुंदर सा ट्रे गार्डन। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा, फिर से एक बार रिपीट कर रही हूँ कि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा आपको मेरा ये पूरा वीक का काम जो है ना कैसा लगा है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।